سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وعارف لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وعيب لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تعطيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا ولو يشاء الله أطعما إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يحجمون ولا يستطيعون توصية ولا إلى أمرهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجناس إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من خلقنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون فاليوم لا أعطوا لهم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة يوم في هم أزواجهم في رجال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يشتهون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون على ما قد إليكم يا بني آدم أن لا إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم تنزيل من رب العالمين ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللنا فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع وشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقا قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأكبر نارا فإذا
أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العلي العظيم Thank you.
किसी मासूम का नाम आए, अहले बैत के किसी का नाम आए तो बुलंद आवाज से सलावत पढ़िए। आप सब पढ़िए एक मरतबा बुलंद आवाज से सलावत पढ़िए। मजलिस मुनक्कद है बौनवान ईसा अलैहि सलाम, एक मोमिना बीबी की एक अहले बैत की चाहने वाली थी, और मैंने कुरान मजीद से इस आयत को आपसे गुफ्तगू करने के लिए तिलावत किया। ये 33वें सूरह मुबारक एहजाब की आयत है, और उससे पहले कि मैं कुरान की इस आयत का तर्जमा आपके हवाले करूं और अपने भाइयों बहनों और बुजुर्गों से दो चार जुमले कहूं, उससे पहले कुछ जुमले ऐसे हैं जो हमेशा ईसा अलैहि सलाम की मजलिस में अर्ज किया करता हूं, और वो ये है कि देखिए एक सवाल है और खुसूसा यहां उसका जवाब देना बहुत जरूरी भी समझता हूं, और वो ये है कि ये सवाल पैदा होता है और यहां नौजवान है जवान है बच्चे हैं मेरे सामने, कोई जितने वाला दुनिया से जाता है तो उसके लिए बहुत से अमाल किए जाते हैं और आदो वजायफ किए जाते हैं, कुरान की तिलावत होती है, सदकात खैरात पकवान पकाए जाते हैं। तो अब सवाल ये है कि जब इतना सब कुछ हो रहा है उसके बाद भी मजलिस हुसैन की ही जरूरत क्यों है? थोड़ी सी तवज्जो मेरी तरफ रखें और सुनते रहिए, पैगाम आप तक पहुंचा दूंगा। सवाल ये है कि भाई कुरान पढ़ा जा चुका, फातिहा दी जा चुकी, लिबास दिया जा चुका, सदकात दिए जा चुके, हुसैन की जरूरत क्या है? देखिये जो कुछ आप यहाँ देते हैं, मेरा दिया हुआ लिबास, मेरा कोई मरहूम इस दुनिया से गुजर गया, मैंने उसके नाम पे कोई लिबास किसी को दिया, वो लिबास वहां नहीं पहुंचेगा। मैंने उसकी फातिहा के लिए पकवान पकाया और उसमें फातिहा दी तो वो खाना वहां नहीं पहुंचेगा। मैंने उसके लिए रकम सदका की, सदका नहीं पहुंचेगा। आप कहेंगे कि जब कुछ पहुंच ही नहीं रहा तो हम इतनी जहमत कर क्यों रहे हैं? तो ये नहीं पहुंचेगा, मगर इससे बेहतर अल्लाह उसे वहां दे देता है। ये वहां नहीं जा रहा मगर इससे बेहतर अल्लाह वहां फराहम कर देता है। मगर मजलिस हुसैन क्यों होती है कि ये तहकीक भी है अकीदा भी है कि अहले बैत का जिक्र जैसा यहाँ किया जाता है मरहूम के लिए वैसे का वैसा उसे वहां सुनाया जाता है कि तेरे ईसा अलैहि सलाम की मजलिस में अहले बैत का ऐसे ऐसे तस्किरा हुआ और अहले बैत के ऐसे ऐसे मसाइल बयान हुए और ये मकाम बयान हुआ। तो एक बात पता चल गई कि मजलिस हुसैन होनी इसलिए जरूरी है कि ये जैसी यहाँ पढ़ी जाती है वैसी की वैसी वहां सुनाई जाती है। तो अल्लाह के यहाँ हर शय का नेमुल बदल है, जिक्र अहले बैत का नेमुल बदल नहीं है। अगर इससे कोई बेहतर चीज होती तो वहां दी जाती। और जब कोई मोमिन कोई अहले बैत का चाहने वाला हाँ वो कहीं से भी हो लेकिन अहले बैत से मोहब्बत रखता हो तो आलम इस्लाम के उलमा अहले सुन्नत में बड़े बड़े उलमा ने यह हदीस लिखी है कि अहले बैत का चाहने वाला जब मरता है तो वो मरता नहीं, मम्मा का अला हुब आले मोहम्मद माता शहीदा, जो आले मोहम्मद की मोहब्बत पे मर जाए वो मरा नहीं है शहीद। ये हदीस इसका पहला टुकड़ा बहुत ज्यादा मशहूर है और ये कोई शिया रिवायत नहीं है, ये तमाम उलमा ने लिखी है रिवायत, उलमा अहले सुन्नत ने भी अहले तशय्यो ने भी सब ने ये रिवायत लिखी और इसमें कोई इख्तिलाफ नहीं है। जो मसलक मिल जाए सब में 73 फिरकों में अहले बैत की मोहब्बत वो चीज है जो कॉमन है जो सबके यहाँ एक जैसी है। तो ये हदीस नबी की रखी हुई है और हदीस इससे आगे भी सिर्फ इतनी नहीं है कि जो अहले बैत की मोहब्बत में मर जाए। आप परेशान तो नहीं हो रहे, बात पहुंच रही है आप तक, अच्छा नवाज पढ़ रहे सब मिलकर। जो आले मोहम्मद की मोहब्बत में मर जाए वो शहीद मरा, लेकिन गुफ्तगू इससे आगे भी है, जो आले मोहम्मद की मोहब्बत में मर जाए, देखिए ये नहीं कहा जिंदा रहे मर जाए, इसका मतलब है आखिर तक मोहब्बत रखे, जब तक उसकी जिंदगी है जिंदगी के आखिरी लम्हे तक उसे नबी और औलादे नबी से मोहब्बत रखनी है तभी उसे नजात मिलेगी।
और मैं कभी ईसाई सवाब के उम्मान से गुफ्तगु करता हूँ तो इसी तरह से, और ये कह दिया कि ईसाई सवाब का मतलब ये है, लफ्ज ईसाई सवाब आप सुनते रहते हैं, ईसाई सवाब मतलब क्या है, सवाब का पहुंचाया जाना, और सवाब तब होता है कोई इबादत की जाए उसके नतीजे में सवाब मिलेगा, और वो सवाब हम अपने जाने वाले को हदिया कर देते हैं। लेकिन हमारे यहाँ अमूमी तौर से बुजुर्ग इस बात से बहुत बेहतर वाकिफ है कि मौत का तस्करा इस्लाम से ज्यादा किया जाता है, लेकिन मौत का तस्करा नबी की किसी हदीस में नहीं है कि मौत मौत कहना इबादत है। जहाँ नबी की हदीस ये नहीं है कि मौत का तस्करा इबादत है, वहाँ तमाम उलमा ने हदीस लिखी कि मुस्तफा ने फरमाया, सरकार दो आलम ने फरमाया कि जिक्र अली इबादा, अली और मेरे अहले बैत का तस्करा इबादत है, और मैं वही तस्करा करूंगा और वही तस्करा जरूरी है। सारे मामलात जिंदगी, ये तालीम, ये तरबियत, अगर इल्म है तो अली की वजह से, नबी ने फरमाया ना मदीनतुल इल्म अली बाबुहा, तो जिसे कायनात इल्म मिले, और आप इसी मकाम पर इल्म के हुसूल के लिए आते हैं, हासिल करने के लिए आते हैं, और अली को छोड़ के इल्म बहुत मुश्किल है, क्योंकि जब नबी ने अली का दरवाजा दिखाया, नबी ने अहले बैत का दरवाजा दिखाया, तो इस साले सवाब के उम्मान से इस तरह की गुफ्तगू मैं समझता हूँ कि होनी बहुत जरूरी है और होनी चाहिए भी। नबी की वो हदीस जिसे मैंने कहा कि एक टुकड़ा आप सुनते रहते हैं वो कि मम्मा ताला हुब्बे आले मोहम्मद माता शहीदा, मगर सिर्फ इतना नहीं फरमाया, तमाम उलमा ने उलमाए सुन्नत ने भी उलमाए तशय्यो ने भी ये हदीस लिखी कि जो आले मोहम्मद की मोहब्बत में मर जाए माता मग़फूरा, उसकी मग़फिरत हो चुकी है, अल्लाह उसकी मग़फिरत कर देता, माता तायबा आखिरी वक्त में वो तौबा करके मरता। किसी ने पूछा रसूल से कि या रसूल अल्लाह ये बताइए कि तौबा के लिए आखिरी वक्त में कितनी मोहलत, कब मरने वाले आखिरी साल तौबा कर, तो मरने वाले आखिरी साल तौबा कर, तो सरकार हमें क्या पता कि कौन सा साल आखिरी, अच्छा आखिरी महीने में कर लो, तो सरकार आखिरी महीना भी नहीं पता, कहा आखिरी हफ्ते में कर लो, कहा आखिरी हफ्ता भी नहीं पता, कहा आखिरी दिन में कर लो, कहा आखिरी दिन भी नहीं पता, कहा आखिरी घंटे में कर लो, तो सरकार ये भी कोई नहीं जानता कि अचानक मौत आए और चला जाए, तो मुस्कुरा के कहने लगे कि जब पैरों से रूह कब्ज होनी शुरू होती है तो सर से नहीं होती, पैरों से आहिस्ता आहिस्ता रूह कब्ज होती है, अल्लाह ने ये मौका है मोमिन को कि चाहे वो आखिरी लम्हे में जब पैरों से जान निकलनी शुरू हो उस वक्त भी तौबा कर अहले बैत को मान ले, अगर उस वक्त भी तौबा करके अहले बैत को मान ले और अहले बैत का वास्ता दे कि अल्लाह से तौबा करे, तो यही मतलब है उस जुमले का कि माता तायबा को तौबा किया हुआ मरता है, अल्लाह उसकी कब्र को मलाइका की ज़ियारत का बना देता है, यानी जब वो मोमिन कब्र में जाता है तो फरिश्ते उसकी ज़ियारत के लिए आते हैं, क्यों ना आए, जिस जगह अली आ जाते हैं ज़ियारतें वही होती हैं, और हर एक की कब्र में यह हारिश हमदानी से, मेरे मौला ने कहा था कि या हारो हमदानी मैं यमुत यरानी, ए हारिश हमदानी जो भी मरेगा अली उसके सरहाने आए और आके अपने चाहने वाले की मदद कब्र में, और जब मोमिन जाता है और नकीरैन उससे आके सवाल करते हैं कि तेरा रब कौन, तो एक कुर्सी होती है अली की जो बराबर में लगा दी जाती है, और अली पलट के कहते हैं इसे तंग ना करो, ये अभी अपने रिश्तेदारों को छोड़ के आया है, अभी बताएगा। अल्लाह इसका रब है, तो मोमिन जल्दी से कहता है कि अल्लाह मेरा रब है, फिर वो पूछते हैं कि तेरा दीन क्या है, तो उसी कुर्सी से जवाब आती है, अली उसी को कहते हैं जो दुनिया में भी मुश्किल गुजरा हो, कब्र में भी मुश्किल गुजरा हो, आखिरत में भी मुश्किल गुजरा हो, अली जवाब दे रहे हैं अल्लाह इसका रब है भी बताएगा, इस्लाम इसका दीन है भी बताएगा, मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलावत पढ़िए सरकार वाले, मुस्तफा इसके नबी हैं अभी बताएगा, मगर बस एक सवाल है जहां आके अली खामोश हो जाएंगे, और वो एक सवाल ये है कि जब पूछा जाएगा तेरा इमाम कौन है,
तो अब तक जो अली अमल कर रहा था, मदद कर रहा था, वो भी तो इम्तिहान लेगा कि दुनिया में मेरी इमामत और मोहब्बत रखी है तो एक जवाब तुम दे दो, बाकी मैं बता दूंगा। सलावत पढ़ जाए अल्लाह। अजीजों के अहले बैत की मोहब्बत इतना जरूरी अमल है कि नबी ने यह फरमाया और तमाम उलमा इसके कायल हैं, और ये बात पहुंच जाना बहुत शिद्दत से बहुत जरूरी है। और ये बच्चे मेरे दोस्त याद रखें कि देखिए जो बच्चा वही जबान बोलता है। ये मेरी बहनें यहाँ बैठी हुई हैं और ये मुस्तकबिल की मेहमान है, और इन तक ये बात पहुंचना मतलब कई खानदानों तक बात पहुंचना, बच्चा वही जबान बोलता है जो माँ बोलती है। अगर माँ की जबान साफ है, सुस्ता है, शाइस्ता है, तो बच्चा वही जबान बोलेगा जो साफ है। अगर खुदा ना खास्ता माँ की जबान खराब है, खुदा ना करे अगर माँ की जबान खराब है तो बच्चे की भी जबान खराब होगी, क्योंकि बच्चा वही जबान बोलता है जो माँ बोलता है। इसकी दलील क्या है? इसकी दलील बड़ी आसान है कि जो जबान आप बोलते हैं, खबर उर्दू हो, पंजाबी हो, सराइकी हो, सिंधी हो, बच्चा वही जबान बोलता है जो माँ बोलती है। इसी वजह से आपकी जबान को मादरी जबान कहते हैं। मादरी जबान कहने का मकसद यही है क्योंकि माँ की आगोश से वही जबान सीखी है, माँ की गोद से वही जबान सीखी है। और ये जो बोलने की पावर है, ये बोलने की कुव्वत है, ये सुनने की पावर से मशरूत है। यानी इंसान अच्छी बात सुनेगा तो अच्छी बात बोलेगा। यही वजह है कि माओं को नबी ने यह हुक्म दिया कि अहले बैत की मोहब्बत में अपने बच्चों को पालो। आज अहले बैत का तस्किरा सुनेंगे तो अहले बैत का तस्किरा करें। इसका मतलब है कि बच्चा वही जबान बोलता है जो माँ की जबान है, तो बच्चे आज अली के फजाइल सुनेंगे तो कल अली अली करेंगे, बच्चे आज अली की सीरत सुनेंगे तो कल सीरत अली पर अमल करेंगे, ये बेटियां आज सीरत सैयदा सुनेंगी तो कल सीरत सैयदा फातिमा पे अमल करेंगी। सलवार पढ़ दीजिए ज्यादा। कुछ पैगाम ऐसे जो मैं चाहता हूँ कि पहुंचे, तो अगर बचपन से ही सीरत सैयदा फातिमा सुनते रहेंगी, और क्योंकि मोमिना के इशारे सवाब की मजलिस है तो चाहता हूं कि इस रुख से गुफ्तगू करूं। सैयदा की सीरत एक एक पहलू, सैयदा की जिंदगी का अपने आप में सीरत की एक किताब, सीरत का एक दर्ज है। मैंने कुरान से जिस आयत को तिलावत किया, ये सूरह मुबारक एहजाब है 33वां सूरह, और इसमें अल्लाह ईमान वालों से कह रहा है कि ए ईमान वालों, अल्लाह का जिक्र करो, मगर सिर्फ जिक्र नहीं कहा, जिक्र कसीर करो। कसीर क्या है? बहुत ज्यादा जिक्र करो। देखो कोई भी चीज अगर पहचानी जाती है तो पहचानी जाती है अपने ऑपोजिट से, अपनी जिद से। अगर मुझे रोशनी को पहचानना है तो पहले मुझे अंधेरा देखना पड़ेगा। अगर मुझे ठंडक को पहचानना है तो पहले मुझे गर्मी देखनी पड़ेगी। अगर मुझे खुशबू को पहचानना है तो मेरे जहन में बदबू भी होनी चाहिए कि अगर ये मजाक ऐसा है, ये खुशबू ऐसी है, तो इससे कमतर क्या है। अगर ये गर्मी हो रही है तो ठंडक क्या है। अगर मैं गर्मी नहीं देखूंगा तो मुझे ठंडक समझ नहीं आएगी। इसीलिए मुतालिया और तारीख बहुत जरूरी है कि अगर हम दुश्मनाने अहले बैत का किरदार, अहले बैत के इनकार करने वालों का किरदार नहीं देखेंगे तो किरदार अहले बैत समझ में नहीं आएगा। सलावत पढ़ दीजिए। हर चीज अपनी जिद से पहचानी जाती है, अपने ऑपोजिट से पहचानी जाती है। अल्लाह कह रहा है मेरा जिक्र कसीर करो, बहुत ज्यादा एक्सटेंसिव, बहुत ज्यादा जिक्र करो। तो अल्लाह मेरा और आपका कसीर में, अल्लाह जिसे कसीर कहे, अल्लाह जिसे बहुत ज्यादा कहे, तो इसके लिए हमें पता हो कि कम क्या है। मैंने अगर मास्टर साहब से, उस्ताद से कहा कि मुझे पानी पिलाइए थोड़ा सा, और वो गिलास भर के ले आए, तवज्जो कीजिएगा। अगर मैं कहूं कि थोड़ा सा पानी पिला दीजिए और गिलास भर के लिया, तो मैं कहूंगा साहब आपका थोड़ा इतना सा है तो आपका ज्यादा कितना ज्यादा होगा। तो ये बंदे का थोड़ा नहीं है, बंदे का ज्यादा नहीं है, अल्लाह का। और वही अल्लाह कुरान में कहता है
اے میرے حبیب ان کافروں کو تھوڑی سی مہلت دے دو. پوچھا گیا کب تک کی سرکار؟ کا قیامت تک کی. اب 1400 سال گزر گئے ہیں آیت آئے ہوئے, قیامت اب تک نہیں آئی اور اللہ ہی جانتا ہے کہ کب آئے ہوئے. تو جس اللہ کا تھوڑا 1400 سال کا ہے اس اللہ کا زیادہ ذکر کیا ہوگا؟ سائل آیا اور آ کے میرے اور آپ کے چھٹے امام امام صادق علیہ محمد علیہ الصلوۃ والسلام, جب اہل بیت پہ کسی کا ذکر آئے تو سب مل کے بلند آواز سے سلوات پڑھا دیا. لگا فرزند رسول یہ بتائیے کہ ہماری تو عمریں کم ہیں, 60 برس 70 برس 80 سال 90 سال, بس جنہوں نے 2-2 2500 سال کی زندگیاں گزاری اور اللہ کی عبادت کرتے رہے ان سے تو اللہ نے نہیں کہا ذکر کثیر, ہماری تو اتنی سی عمر ہے. پھر ہم اپنے حساب سے کثیر کریں, اپنے حساب سے زیادہ کریں, اللہ کو تو زیادہ نہیں لگے گا. ہم تو کتنی بھی عبادت کر لیں اس کے لیے تھوڑی ہے, اس کے پاس تو فرشتے ہیں جو جب سے بنے ہیں تب سے عبادت کر رہے ہیں اور قیامت تک عبادت کرتے رہیں گے, تو وہ ہماری عبادت کو زیادہ کیسے مانے گا؟ کہ جب تم کر ہی نہیں سکتے تھے تو اللہ نے حکم کیوں دیا؟ اس کا مطلب ہے اللہ کسی ایسی بات کا حکم نہیں دیتا جو ہم کر نہ سکیں. اگر قرآن میں کوئی حکم ہے, اور یہ بات بہت سمجھنا ضروری ہے, جب آپ قرآن پڑھیں اور آیات کے ترجمے دیکھیں تو اس طرح غور کریں کہ اگر ہمیں کوئی حکم ملا ہے تب یہ تو بہت مشکل کام نہیں, مشکل کام نہیں. اگر کر نہیں سکتے تھے تو اللہ نے حکم ہی کیوں دیا؟ کیا وہ اپنے بندے کی کیپیسٹی نہیں جانتا, اس کی طاقت نہیں جانتا, وہ یہ نہیں جانتا کیا وہ یہ کام کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا؟ تو اگر ہم ذکر کثیر کر ہی نہیں سکتے تھے تو اللہ نے ہمیں کہا کیوں؟ اس نے ہاتھوں کو جوڑ کے کہا فرزند رسول پھر آپ فرمائیے کہ یہ ذکر کثیر کیا؟ مسکرا کے کہنے لگے من سبحا بتسبیح فاطمہ, نماز کے بعد آپ تسبیح پڑھتے ہیں جسے تسبیح فاطمہ تو زہرا کہتے ہیں, تو پلٹ کے کہنے لگے جس نے واجب نماز کے بعد ایک تسبیح فاطمہ پڑھی اس نے اللہ کا کثیر ذکر کر دیا. ایک تسبیح پڑھنی پڑی, حالانکہ 33 مرتبہ 34 مرتبہ 33 مرتبہ, یہ 100 مرتبہ اللہ اکبر الحمدللہ سبحان اللہ 100 مرتبہ کیا, یہ کثیر کہاں سے ہو گیا؟ تو کہا جس کے وسیلے سے تسبیح پڑھی جا رہی ہے اس کے وسیلے سے قلیل عمل بھی کثیر ہو جاتا ہے, ان کی محبت سے تھوڑا بھی زیادہ ہو جاتا ہے. ان سے محبت رکھنے سے ایک تسبیح ہے جو بیٹی نے عطا کیا, اور کمال یہ کہ جب ہم نماز پڑھتے ہیں تو سجدگاہ رکھی جاتی ہے. یہ سجدگاہ کیا ہے؟ کربلا کی وہ مٹی جس میں حسین کا لہو شامل ہے. بیٹا سجدوں میں آ گیا, ماں کا تذکرہ ماں کی یاد تسبیح میں آ گئی, اور یہ اللہ کی عبادت ہے جس میں اہل بیت کا ذکر جڑا ہوا. سجدہ کرو تو حسین یاد آیا, تسبیح پڑھو تو سیدہ یاد آیا, رکوع کرو تو علی کا رکوع میں انگوٹھی دینا یاد آیا. کہ عبادت میں اس میں اپنا تذکرہ, اور یہ امام شافعی کا شعر موجود ہے کہ اہل بیت کی محبت اور عظمت کی دلیل میں یہ بات کافی ہے کہ جو شخص ان پہ درود نہ پڑھے اس کی نماز ہی نہیں ہوتی. سلوات پڑھنا سب مل کیا ہے, یہ سیرت سیدہ ہے, یہ عبادت سیدہ ہے ایک ایک رات. لیکن یہ سیرت سیدہ اس کا عمل ہونا بہت ضروری ہے. ہم سنتے بھی ہیں پڑھتے بھی ہیں, فضائل کا پڑھا جانا ایک بہت بڑی فضیلت ہے, اور میں بہت شدت سے فضائل سنانے فضائل سننے فضائل پڑھنے کا قائل ہوں, لیکن جتنا ضروری فضائل سنانا ہے اس سے کہیں زیادہ ضروری سیرت سنا. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ فضیلت مان فضیلت انہیں سنائی جاتی ہے جو اب تک نہ مان رہے ہوں یا جن کے ذہن میں فضیلت کا کوئی اور تصور ہو. میں نے اگر کسی کی فضیلت سنی اور میرے ذہن میں آ گیا کہ یہ اتنا عظیم شخص ہے, تو اب میں اس کی زندگی دیکھوں گا کہ اس عظیم شخصیت کی زندگی
क्या अमल किए कि इस अजमत का हामिल है, तो हम अली की फजीलत तो दिलदार सुन रहे हैं, मगर हमें समझना जरूरी है कि जो अली इतना अजीम है वो ही अली इल्म बांटना सिखा रहा है, इल्म हासिल करना सिखा रहा है और पढ़ना सिखा रहा है। एक सलवात जनाब अली की जात पर। फिर भी एक सलवात तो जैसे मर्दों में सीरत अली है, वैसे ही माओ बहनों के लिए, बेटियों के लिए, बच्चियों के लिए सीरत सैयदा। ज़कात एक ऐसी चीज है जो इस्लाम में इसलिए रखी गई ताकि जो गुरबा थे, मसाकीन थे उस दौर के, उन लोगों की मदद वो लोग करते रहे जिनके पास अल्लाह ने माल अता किया है और इनके जरिए उनकी मदद हो, तो उसका एक हिसाब है। अगर 40 ऊंट किसी के पास है तो उनमें से एक ऊंट ज़कात, किसी के पास अगर 40 ऊंट। एक खातून जनाबे सैयदा के दरवाजे में आई और उसने आके कहा कि ऐ नबी की बेटी, मैं आपसे एक सवाल करना चाहती हूँ। अब पूछो क्या पूछना चाहती हूँ। उसने कहा ज़कात कितने ऊंटों पर कितनी है, का तेरे लिए हिसाब क्या है या मेरे लिए हिसाब क्या है। उसने कहा ऐ शहजादी कि आपके लिए हिसाब और है, मेरे लिए हिसाब और है, का बिल्कुल और है। अगर तेरे पास 40 ऊंट हो तो उनमें से एक ज़कात है, फातिमा के पास 40 ऊंट हो तो 40 के 40 ज़कात है। अहले बैत ने जो कुछ था, और ये तसव्वुर मैं चाहता हूँ, बस तकरीर खत्म हो गई, मैं चाहता हूँ कि ये बात लोगों के जहन से धुल भी जाए। मुझे नहीं पता कि किस प्लान के तहत या किस गलती के तहत या किस मिसकंसेप्शन के तहत लोगों ने ये समझना शुरू कर दिया कि आले मोहम्मद और अहले बैत नाउज़ुबिल्लाह मुफ़लिस और गरीब थे। देखिए, अगर मेरे पास नया लिबास पहनने के पैसे नहीं है और मैं पुराना लिबास पहनता हूँ, मैं चाहता हूँ ये बात पहुंच जाए दो जुमलों में, और आपकी जहमत मैंने तमाम कर दी। मैं चाहता हूँ कि नया लिबास पहन, और मेरे पास हिम्मत ही नहीं है कि नया लिबास पहन, तो मैंने पुराना पहन लिया, उसी को रंगवा लिया। तो ये कोई तकवा नहीं है, सादगी नहीं है, ये मेरी मजबूरी है कि मेरे पास नया लिबास पहनने के पैसे नहीं थे तो मैंने पुराना रंगवा लिया, ये मेरी मजबूरी है। मेरे पास ताजा रोटी खाने के पैसे नहीं थे, मैंने बासी रोटी खा ली, ये सादगी नहीं, ये मजबूरी है। और जो मजबूर हो वो और कोई होता है, अली नहीं होता। जो मजबूर हो और कोई होता है, अहले बैत नहीं होते। किसी ने अली को बाग में बेलचा चलाते देखा, कुएं खोदते थे मेरे मौला, तो किसी ने देखा और कहने लगे अब अली गरीब हो गया, अली के पास कोई माल नहीं। मौला अली की अपनी जागीर बहुत बड़ी और उससे बहुत फलूनों का बाग था जिसे यम्बो कहते हैं। अहले बैत की ये तारीफ भी लोगों तक पहुंचना जरूरी है, और इसी तरह जनाबे सैयदा की भी बहुत बड़ी कई जागीर, 7 से ज्यादा जागीरें वो थी जिससे कीमत आती थी। मगर हमारे यहाँ एक शोहरत यह है कि साहब अगर चक्की चला रही है, इतना माल दौलत होने के बावजूद उम्मते रसूल पे सदका करती थी और अपना घर का खर्च उस चक्की से चलता था, अली की मजदूरी से चलता था। जिस दिन शहजादी की शादी हुई है आप दुआ मौला अली से, तो बड़ी मशहूर बात है कि मुजरा एक लोहे की खमीज जंगों में पहनी जाती है, तो अली ने अपनी मुजरा बेच कर हक के महर अदा किया। उस दिन की अली की आमदनी 40,000 दीनार है, लेकिन सुबह जैसे ही वो आई रसूल की उम्मत पर कुर्बान कर और खुद कर्ज लेकर हक के महर अदा किया। तो मैं अगर पुराना लिबास इस वजह से पहन रहा हूं कि मेरे पास पैसे नहीं है, ये कोई तकवा नहीं है, ये कोई सादगी नहीं है। अहले बैत तिजारत भी करते थे, अहले बैत काश्तकारी भी करते थे, अहले बैत के पास माल दौलत भी था। और इसका बड़ा मशहूर वाकया है, अली बाग में बैठे हुए हैं और सूखी रोटी जो पानी से लगा के खा रहे हैं, तो एक भूखा शख्स आया बाग में और आगे अली से कहने लगा मैं भूखा, मुझे खाना खिलाइए। तो मौला अली ने अपनी रोटी आगे कर दी। अब वो रोटी इतनी सख्त थी कि वो घुटने पर रख के तोड़ना चाहता है रोटी नहीं हुई थी, का पानी में डुबो के खा ले। अब दांतों में लगाया, अगर रोटी सख्त हुई तो दांतों में दर्द हो जाता, तो फलट के कहने लगा कि मैं तो ये रोटी नहीं खा सकता जो आप खा रहे हैं। अच्छा, फिर वो सामने घर देख रहा है, उसका दस्तरखान लगा हुआ,
वहाँ चला जा, वहाँ तुझे मेरे मतलब का खाना मिल जाएगा। वो आया तो दस्तरखान पे बहुत सी नेमतें, फल, हर तरह का खाना, हर तरह की नेमत, खजूरें, तो देख के हैरान हो गया। बड़े कीमती और खूबसूरत बर्तन खाने लगा। खाते खाते ख्याल आया, जो बाग में भूखा बैठा हुआ जिसने मुझे अपनी सबकी रोटी दी थी उसके लिए भी तो कुछ लेता चलो, तो कुछ रोटियां उठाकर एक तरफ रखने लगा। पीछे से एक हाथ आया, जब पलट के देखा तो भाई आराम से खा ले, हम तुझे साथ ले जाने के लिए भी देंगे, अपने लिए नहीं ले जाना। वो बाग में बूढ़ा शख्स बैठा हुआ है जो इतनी सख्त रोटी खा रहा है कि मेरे घुटने से नहीं टूटती, तो पलट के कहने लगा उसे जानता है और मुझे जानता है। आने वाले ने कहा मेरा नाम हसन इब्ने अली है और जो बाग में रोटी खा रहा था वो मेरा ही बाबा अली इब्ने अबी तालिब है और ये दस्तरखान उसी के घर से चल रहा है। इसका मतलब है कि अहले बैत की सीरत यह है कि दूसरों को खिलाया चाहे खुद पाका करना पड़े। और यही सीरत है सैयदा कि जब शादी हुई और पहली सुबह आई और पहली रात गुजरी और पहली सुबह की और बेदार हुई और अल्लाह की इबादत से आगाज किया तो वो नया जोड़ा था तो शादी का दुल्हन को दिया जाता है। और ऐसे में दरवाजे पे दस्तक हुई और साहिल ने कहा कि मैं गरीब हूँ, मुझे कुछ अता कीजिए अहले बैत नबूवत। तो घर में उस वक्त खाने को कुछ नहीं, तो एक मतलब आवाज भी कनीज है जनाबे फिज्जा, फिज्जा हमारा वो लिबास लेके आओ। और वो लिबास शहजादी ने अब तक पहना नहीं है, ताजा और नया कीमती लिबास, तो कहा वो लिबास लेके आओ। जनाबे फिज्जा वो लिबास लाए, कहा साहिल को ले। वो हैरान परेशान हुआ कि दुल्हन ने अपना जोड़ा दे दिया। क्या सीरत सैयदा का पहलू है कि अभी वो चीज जो घर से मिली थी और इतनी कीमती थी लेकिन ख्याल उम्मत का ये है कि वो जोड़ा शहजादी ने दे दिया। तो ऐसे में हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम आए और रसूल से कहने लगे कि खुदा ये कह रहा है बाद सलाम कि सैयदा से कहिए कि उससे जो चाहे मांगना चाहे वो मांग ले, कि उन्होंने मेरी राह में अपना जोड़ा अता किया है। अब अल्लाह ये कह रहा है जो फातिमा मुझसे तलब करेगी मैं वो अता करूंगा। तो जानते हैं क्या मांगा? परवरदिगार मेरे चाहने वालों की शफाअत चाहिए, मेरे हुसैन के रोने वालों की शफाअत चाहिए, जो मेरे बेटे पे आंसू बहाते हैं पालने वाले तू वादा करके उन पे जहन्नम की सख्ती असर अंदाज ना हो। ये जो हम क्रिया करते हैं ये एक मां की तमन्ना है। मस्जिद में नबी के एक जानू पे हसन बैठे हैं, एक जानू पे हुसैन बैठे हैं। जब मसाइब का तस्किरा हो ना हो तो अपने बच्चों से भाइयों से ये जुमला कह रहा हूं, कोशिश करना कि सर झुका के बुलंद आवाज से भूल जा तो आंसू आंख में आ जाए, क्योंकि एक मां है वो हुसैन की मां है। जब मजलिस होती है ना तो वो गरीब माँ अपना रुमाल फैला के मजलिस में आती है और कहती है कोई मेरे बच्चों पे रोने वाला, और आप जब रोते हैं तो आपके आंसू वो माँ अपने रुमाल में जमा करती है और ये आंसू जाये नहीं होते ज्यादातर, और ये आंसू लेके वो माँ करबला जाती है और अपने बच्चे के जख्मों पे लगाती है और उससे वो जख्म ठीक हो जाते हैं। नबी के मस्जिद में एक जानू के हसन है, एक जानू के हुसैन। नबी इमाम हसन के दहन के बोसे लेते हैं, चेहरे के बोसे लेते हैं, इमाम हुसैन के गले के बोसे लेते हैं। अब छोटा बच्चा था, एक मरतबा उठ के घर आया और माँ से कहा माँ क्या हमारे मुंह से खुशबू नहीं आती? नाना भाई के तो दहन के बोसे लेते हैं मगर मेरे गले के बोसे लेते हैं। माँ थी ना एक मरतबा तड़प गई, जब नबी घर आए तो सैयदा की आंखों में आंसू देखे, जब आंसू देखे तो एक मरतबा नबी तड़प गए। वो बेटी जिससे इतनी मोहब्बत करते थे कि अपना मकाम छोड़ के खड़े हो जाते और सैयदा को अपनी जगह बिठाते, एक मरतबा पूछा सैयदा ये आंखों में आंसू कैसे हैं? कहा बाबा मेरे हुसैन ने आके बताया कि आप हसन के दहन के बोसे लेते हैं और हुसैन के दहन के बोसे नहीं लेते, और हुसैन ये कहता है अम्मा क्या मेरे दहन से खुशबू नहीं आती? तो पलट के नबी ने कहा सहरा ये क्या पूछ लिया? और एक मरतबा नबी ने हुसैन और हसन की मजलूमियत क्रिया किया और रोते हुए फरमाया ये जो हसन है इसे मुंह से जहर दिया जाएगा और हुसैन के गले पे बोसे इसलिए दिए कि हुसैन के गले पे खंजर चलाया जाएगा। तो मां के सामने अगर
बच्चों पे सुन बताया जाए, एक मरतबा तड़प के रोने लगी और रो के कहा ये क्या वाकया है। और नबी ने करबला का होने वाला सारा वाकया सुनाया तो माँ ने तड़प के कहा बाबा ये बताइए कि जब मेरा हुसैन 3 दिन का भूखा प्यासा मारा जाएगा तो क्या आप उस वक्त मौजूद होंगे। सैयदा मैं मौजूद ना होगा। तो एक मरतबा कहा बाबा क्या अली मौजूद होंगे। क्या अली मौजूद नहीं होंगे। क्या बाबा क्या हसन मौजूद होंगे। क्या हसन मौजूद नहीं होंगे। तो आखिर में लोगों ने पूछा बाबा क्या मैं मौजूद होंगी। क्या फातिमा आप भी मौजूद ना होंगी। तो एक मरतबा मेरी शहजादी तड़प गई और तड़प के सवाल किया। तो सवाल ये था बाबा अगर कोई मौजूद ना होगा, आप ना होंगे, अली ना होंगे, हसन ना होंगे, तो बाबा मेरे बच्चे पर रोएगा कौन। उस वक्त नबी ने कहा फातिमा अल्लाह एक कौम पैदा करेगा जिसके बूढ़े हुसैन के बूढ़ों को रोएंगे, जिसके बच्चे हुसैन के बच्चों को रोएंगे, जिनके जवान हुसैन के जवानों को रोएंगे। हाँ ये रोने वाले दुआएं सैयदा हैं। और जब आप रोते हैं तो सैयदा दुआ देती हैं। ये माँ ही का दिल था कि जब दुनिया से गई और हुसैन जनाजे के करीब न आए ये कह के कि जब तक माँ न बुलाएगी हुसैन करीब न आएगा। तो सुने कि माँ की बेटे से मोहब्बत। एक मरतबा कफन दिया जा चुका था, जनाजा तैयार किया जा चुका था, मगर जब नन्हे से हुसैन ने तड़प के कहा कि जब तक माँ हाथ फैला के न बुलाएगी हुसैन न आएगा। एक मरतबा बंदे कफन टूट गए और बीवी के हाथ बरामद हुए और कहा हुसैन मेरे लाल माँ बुला रही है, आज हमने तुम्हें बुलाया, मगर हुसैन वादा करो जब आशूर के दिन तुम जंग लड़ रहे होगे और माँ बुलाएगी बेटा तो चले। وسيعلم الذين ظلموا اي ينقلبون ينقلبون بار لها ہماری اس عبادت کو بارگاہ میں قبول و مقبول فرما۔ مرحومہ کے گناہ کبیرہ و صغیرہ اگر ہیں تو متصدق جناب سیدہ فاطمہ انہیں معاف فرما۔ پالنے والے بڑا پورا شور زمانہ ہے، طالب علموں کی بزرگوں کی اساتذہ کی عبادت فرما، پرچم اسلام کو سربلند فرما، پرچم ادب و نصاب کو سربلند فرما۔ پالنے والے جو بھی طالب علم علم کے لیے کوشاں ہیں، پالنے والے ان کے دامن کو علم آل محمد سے باب مدینۃ العلم سے بھر دے۔ پالنے والے جو بیمار ہیں انہیں جناب سید سجاد کے صدقے میں صحت یاب فرما۔ ہماری لاکھ دعاؤں کی دعا امام زمانہ کی قبول میں تعجیل فرما۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم بجاه محمد واهل بيته الطيبين الطاهرين۔ आपके पास
السلام